तो देयर कैन बी अ शॉर्ट नोट ऑन बिलियर्ड्स बॉल मॉडल. तो पहले समझ लो, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स एंड द इंटरैक्शन अमंग दीज स्टेट्स कैन बी डिस्क्राइब्ड एज द इंटरैक्शन अमंग द बिलियर्ड्स बॉल. ठीक है, तो बिलियर्ड्स बॉल, बट द ओनली डिफरेंस इज द साइज ऑफ द बॉल मे वेरी हियर. फाइन, एंड ईच स्टेट इज अ इंडिपेंडेंट यूनिट. And here we will not go for taking into account the domestic factors. Fine. So state and state, only state and state is interacting. Fine. So international politics is what? A continuous interaction among the nation states. Why are we explaining nation states through the billiard ball? Because it is like a stand alone. There is nothing on which they can bank. Okay, so it is a stand alone entity. They are sovereign in themselves. There is no international actor that can provide some sort of stability. Is that clear? So continuously it is like a game of billiards where nations are continuously colliding with each other. Theek hai? Why they are colliding with each other? Because they all want to achieve the equilibrium. Inko ek equilibrium, you have to be in equilibrium. Theek hai? To equilibrium ko establish karne ke liye they will have to consistently collide. तो ये जो international politics है, it can be explained through billiards ball model. This model was developed by Arnold Wolfers. तो यहां से what characteristics of international politics we can explain? There is no international actor. Fine. States are sovereign actors. They are stand-alone actors, like the ball in the game of billiards. And each want to achieve an equilibrium. And for that, they are consistently colliding. ठीक है? तो consistently collide, that is why there is a war. इतना समझ में है? तो हाँ? अभी बता रहे एक्सटर्नल फोर्सेस कैन बी कैपिटलिज्म, इट कैन बी इंपीरियलिज्म. फिलहाल बस इतना समझना है, कोई सेंट्रलाइजिंग इंटरनेशनल एक्टर नहीं है और ये कंसिस्टेंटली कोलाइड कर रहे हैं. इसके बेसिस पर हम इंटरनेशनल पॉलिटिक्स का एक मॉडल बना सकते हैं. ठीक है, अब यहां पर एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इक्विलिब्रियम. तो स्टेट्स आर लुकिंग फॉर विच इक्विलिब्रियम? ठीक है, तो दे आर लुकिंग फॉर इक्विलिब्रियम ऑफ पावर. ठीक है, तो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स का रूल ऑफ द गेम इज बैलेंस ऑफ पावर. ठीक है, तो इफ यू वॉन्ट टू अंडरस्टैंड इंटरनेशनल पॉलिटिक्स अमंग द यूरोपियन स्टेट्स, वॉट वॉज हैपनिंग, वॉट दे वेयर ट्राइंग टू अचीव, दे वेयर ट्राइंग टू अचीव द बैलेंस ऑफ पावर. वॉर्स आर ऑल्सो टेकिंग प्लेस फॉर बैलेंस ऑफ पावर. तो ये जो बैलेंस ऑफ पावर इज अ वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट defining international politics. So, abhi bhi international politics mein what attempts are happening? It is about maintaining the balance. Theek hai? So, balance of power. Ab international politics ke do concepts kafi important hai. One is balance of power
एंड अनदर, अभी लिखो इको नहीं, पहले समझने की कोशिश करो, एंड हेजेमनी. ठीक है. नाउ स्टेट्स, एवरी स्टेट इट हैज टू सर्वाइव. सर्वाइव का मतलब क्या हो गया, कम से कम टेरिटोरियल इंटेग्रिटी बचा लो, प्रॉफिट ऑफ इट बाद में देखेंगे. ठीक है, तो यू हैव टू सर्वाइव, दिस इज मस्ट, बिकॉज इफ योर लैंड गोज यू लूज सॉवरेनिटी देयर. ठीक है, तो मेन गोल इज सर्वाइवल, बट देयर इज नो इंटरनेशनल लॉ, उस समय तक तो नहीं था. ठीक है, there is no international organization by which you can solve your disputes in a peaceful manner. The only thing was morality, but you cannot rely on the morality. ठीक है, morality का basis क्या हो गया, rationality. Rationality और morality पर हम rely नहीं कर सकते, तो कोई ऑप्शन नहीं है, वेदर आई वॉन्ट और आई डोंट वॉन्ट, आई हैव टू रिलाई ऑन पावर. दिस पावर विल गिव मी सिक्योरिटी. फाइन, सो एवरी नेशन विल ट्राई टू गेन सिक्योरिटी. नाउ हाउ टू गेन सिक्योरिटी, माई आइडियल विल बी, I should be in a position of hegemony. Ki ultimately, I should have many times more power than any other power. Theek hai? So, hegemony is the maximum which I will try. And the minimum I have to try is the balance. बैलेंस है, लेकिन हम ट्राई क्या करेंगे विद द बैलेंस, आई एम नेवर एश्योर्ड अंटिल एंड अनलेस आई हैव अ वेरी डिस्टिंक्ट एडवांटेज ऑन द अपोजिशन पार्टी. ठीक है, तो अभी क्या करते हैं नेशंस, सो दे आर लाइक द बॉल्स ऑफ बिलियर्ड्स कंसिस्टेंटली कोलाइडिंग. अब इसमें भी नेशंस बहुत सारे हो सकते हैं, बट वी विल टेक ओनली मेजर कंट्रीज. इंटरनेशनल पॉलिटिक्स इज ग्रेट पावर पॉलिटिक्स. ठीक है, तो कंसिस्टेंटली, अब एक बहुत नेचुरल है फॉर एनी नेशन टू सीक हेजेमनी. ठीक है, तो ये पर्टिकुलर नेशन क्या करेगा, इट विल ट्राई टू इंक्रीज इट्स पावर. जैसे जर्मनी इंक्रीज करेगा, पोलैंड ओलैंड को खा जाएगा. ठीक है, तो अगर जर्मनी अपनी पावर बढ़ाएगा, और पावर बढ़ाने के देयर कैन बी डिफरेंट, देन लेट अस से रशिया विल आल्सो इंक्रीज इट्स पावर, देन फ्रांस विल आल्सो इंक्रीज, बिकॉज दे ऑल वांट टू बी इन इक्विलिब्रियम. ठीक है, एंड व्हेन दे आर इंक्रीजिंग द पावर, दिस स्टेट इज इंक्रीजिंग पावर, that one day this state is going to collide and this collision will return result into the war. The common sense, what will be the common sense, all states will come together, fine, to balance the power, to prevent a single actor from becoming a hegemon. Theek hai, तो बैलेंस ऑफ पावर कैसे होता है, एक इंस्ट्रूमेंट है बाई आर्म्स. आप अपने आर्म्स बढ़ाओगे व्हेन यू आर इंक्रीजिंग, व्हेन यू आर गोइंग फॉर आर्म्स रेस, सो यू विल से दिस इज फॉर माय सिक्योरिटी, बट दिस मेक्स अदर्स इनसिक्योर, दैट इट इज नॉट नेसेसरी फॉर योर सिक्योरिटी. Your aim may be to establish the hegemony. So China going for military modernization is making India insecure. So China's power credentials increasing.
गिव सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी टू इंडिया, ठीक है, कि ये अगर बैलेंस ऑफ पावर ऑल्टर होगा तो क्या होगा, चाइना की हेजेमनी होगी, चाइना की हेजेमनी होगी तो चाइना के रूल्स होंगे, और जो मेजर कंट्रीज हैं दे विल हैव टू गो फॉर बैलेंसिंग. अब बैलेंसिंग के साथ एक और कॉन्सेप्ट है, बैंड वैगनिंग. बैलेंसिंग वर्सेस बैंड वैगनिंग. सो बैंड वैगनिंग इज अ पॉलिसी ओनली फॉर स्मॉलर कंट्रीज. जैसे फिलीपींस बैंड वैगनिंग कर सकता है, ठीक है, इंडिया बैंड वैगनिंग विद चाइना नहीं कर पाएगा, ठीक है, अगर करता भी है तो इंडियाज ओन स्टेटस एंड इट्स ओन इट विल हैव टू कॉम्प्रोमाइज, बिकॉज चाइना विल मेक इंडिया कॉम्प्रोमाइज. तो जो मेजर पावर्स है देयर ऑप्शन इज ऑलवेज बैलेंसिंग. यू आर कंपेल्ड टू बैलेंस. व्हेन वी वेर वेरी वीक वी ट्राइड टू बैंड वैगन विद चाइना. बैंड वैगनिंग कैन ऑल्सो बी कॉल्ड एज अपीजमेंट. मतलब एक जमाने में इंडिया इतना नीचे भी गिर गया था कि भाई झगड़ा नहीं करना पड़े, ठीक है, हम अपीजमेंट के लिए रेडी तक हो गए थे, और अपीजमेंट के लिए वी एग्रीड दैट तिब्बत इज चाइनीज टेरिटरी यूनिलेटरली. मतलब वी वेंट आउट ऑफ द वे, बट द नॉर्मल कोर्स इज ऑलवेज बैलेंसिंग. यू विल हैव टू बैलेंस. ओके, तो अब बैलेंसिंग करना होगा, तो बैलेंसिंग कैसे कर सकते हो? देयर आर टू वेज यू कैन डू बैलेंसिंग. पहला है इंटरनल और दूसरा है एक्सटर्नल, ठीक है. तो इंटरनल मींस यू इंक्रीज योर ओन पावर. ओके, अपनी खुद की मिलिट्री कैपेबिलिटी, ठीक है, आत्मनिर्भर. अल्टीमेटली यू हैव टू रिलाई ऑन आत्मनिर्भरता ओनली, फाइन, बट टू क्रिएट साइकोलॉजिकल प्रेशर यू विल ऑल्सो हैव टू गो फॉर एक्सटर्नल बैलेंसिंग. मीन्स यू हैव टू जॉइन द हैंड्स विथ द कंट्रीज हैविंग आइडेंटिकल इंटरेस्ट और समाश्रय, और यू कैन से क्वाड और अलायंसेस, ठीक है. Now, because this is a very fluid condition, there cannot be any permanent alliances. ठीक है, तो alliances will keep on shifting. अगर हम China और India का rise है, suppose globally we talk about US, China and India. तो US has to ensure that US को बैलेंस करना है पावर ऑफ चाइना इन एशिया, ठीक है. तो US has to ensure कि इंडिया do not do बैंड वैगनिंग. जो इनसे एक्सपेक्टेड है ये कर चुके हैं और करने के लिए काफी रेडी रहते हैं. तो US को इंश्योर करना पड़ेगा कि इंडिया does not do बैंड वैगनिंग, फाइन. तो यूएस विल ट्राई कि इंडिया इनके साथ रहे, तो इंडिया को इट विल क्रिएट अ फियर और इट विल क्रिएट अ कंडीशंस वेयर इंडिया एंड चाइना आर इन द पाथ ऑफ कोलिजन. तो ये पॉलिसी को क्या कहते हैं? दिस पॉलिसी इज कॉल्ड एज बेट एंड ब्लीड पॉलिसी. तो दो कंटेंडर्स ढूंढो, उसमें एक को बेटिंग करना है, मतलब चारा देना है, ठीक है, और दोनों को ब्लीच करवाना है. ओके, एंड दिस पॉलिसी इज ऑल्सो कॉल्ड एज बक पासिंग. यूएस कैन पास द बक ऑन इंडिया, फाइन. अब ऐसा भी हो सकता है दैट चाइना बिकम्स वीक बट इंडिया बिकम्स स्ट्रॉन्ग,
fine, then US has to again start the game of balancing. Fine. So for example, if we start from the time of Cold War, so US wanted to bring India to its side because of its location, but India ultimately went to the side of USSR. So for balancing, US has to form the axis with Pakistan and China. कितने ही दिन हुए इनकी अच्छी दोस्ती के, ठीक है, और कितने ही दिन हुए इनकी अच्छी दोस्ती के. तो दिस इज शिफ्टिंग अलायंस, दे विल ऑलवेज ट्राई टू अचीव इक्विलिब्रियम. सो दैट्स व्हाई देयर इज नो परमानेंट फ्रेंड, नो परमानेंट एनिमीज. अलायंसेस विल बी फॉर्म्ड एंड रीफॉर्म्ड. फाइन, आफ्टर सेकेंड वर्ल्ड वॉर they have consolidated, US has consolidated the alliance in the form of NATO. But till Second World War, there used to be alliances and counter alliances. Fine, and these alliances used to be done very secretively. That was creating lot of suspicion. So Woodrow Wilson suggested diplomacy should be done openly to overcome the suspicion. तो फिलहाल बिलियर्ड बॉल मॉडल से इंटरनेशनल पॉलिटिक्स आइडियली समझ सकते थे टिल फर्स्ट वर्ल्ड वॉर. इन आफ्टर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर देयर वॉज एन अटेम्प्ट टू ब्रिंग बिल्ट द लीग ऑफ नेशंस, दो इट डिडंट वर्क. एंड देन आफ्टर सेकेंड वर्ल्ड वॉर ऑल्सो, लाइक टिल सेकेंड वर्ल्ड वॉर ऑल्सो, दिस वॉज लाइक अ गेम ऑफ बिलियर्ड्स. अब ये जो गेम है, बिलियर्ड गेम और बैलेंसिंग होती कब है, ठीक है, आइडियली व्हेन इट इज अ मल्टीपोलर वर्ल्ड. इन द मल्टीपोलर वर्ल्ड यू रिक्वायर बैलेंसिंग, ठीक है, एंड यू रिक्वायर कंसिस्टेंट बैलेंसिंग. तो यूरोप टिल सेकेंड वर्ल्ड वॉर इट वॉज मल्टीपोलर, देयर वेयर मैनी पावर्स, फॉर एग्जाम्पल रशिया, ऑस्ट्रिया, हंगरी, देन जर्मनी, इटली, स्पेन, पोर्चुगल, ठीक है. तो ये सब मेजर पावर्स थे एंड दे यूज्ड टू कंसिस्टेंटली कोलाइडिंग, ओके. और यूके जो था, यूके यूज्ड टू बी अ बैलेंसर. यूके का काम क्या था, UK had to ensure that no European power becomes great to the extent that it threatens the integrity of UK. So UK used to play the game of balancing, like now US plays the game of balancing. ठीक है, तो UK का क्या रहता था, shifting alliances, balance of power का best exercise through UK. तो UK कभी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, और यू कैन से एट द टाइम ऑफ नेपोलियन, दे फॉट अगेंस्ट फ्रांस. देन एट द टाइम ऑफ फर्स्ट वर्ल्ड वॉर UK एंड फ्रांस वेयर टूगेदर अगेंस्ट जर्मनी. तो शिफ्टिंग अलायंसेस, इक्विलिब्रियम, पॉलिटिक्स विल ऑलवेज बी इन स्टेट ऑफ डायनमिज्म. यू कैन नेवर बी एश्योर्ड द वे यू कैन बी एश्योर्ड इन डोमेस्टिक पॉलिटिक्स. एंड द बेसिक रीजन इज there is no international actor at par with the governments in the domestic sphere. These features you have understood?